Yat kur gur chunoi ha. हाँ जनाब तो ये कुछ किस्म यत क्या वना युस ये तो बराव गनस गोला मास गोला मास माशाल्लाह तो यत क्या किस्म छ अत खात जित्र बनाइम तो या जनाब ये दर्जे अवल दर्जे दो अच्छा ये कुछ ये बरान छ ये दर्जे सोम जनाब दर्जे सोम तो किस पे बरियो तो सा अशहत तो सा करियो तो तो जनाब एक ना ये बरियो तो यार पूरा कुछ पैक एक ये जनाब ती एक ये घास को तो है जनाब आप साह दफा तो ना साह घास को त्रावना दपस जनाब कम होता है जनाब ओलो ओडलो त्रावना अच्छा तो त्राप कागज है जनाब का बिल्कुल ये जनाब ये पैटर्न बराबर तो यस किस पर लोगो तैयार से तो यहाँ ये किस पर लोगो तैयार है जनाब इस पे कसम ये बुत छेत यस किमें करून से चाहे नहीं बुत नहीं इस पर सर बुत तसा बुत लोगो तो इस पर है ये लोड यूज को लोड को नहीं मेंदा लोड को नहीं मजा बिल्कुल बहुत सर नहीं मैं सही सही इस पर जनाब पाचन बल बाकी लगन सही है बाकी लगे इस पर तो वो जनाब इस पर लास्ट क्या करो तो यस लास्ट को जनाब भी पास कैसे ब्याह पाले यस करो तो ये पोश हो सर पोश यो को ना लोड हो सर लोट यो को लास्ट लास्ट गो इमान को येमिक लोट नेमिक रोड नेमिक रोड ना ना नेमिक पोश नेमिक रोड नेमिक तो जवान यहाँ कागज पे सामने प्लस त्रोई तो इन पर थोड़ा बेद गाज गए पे आनस कोता गाज गए सतल तो है ये कैसे बेनस पर लो हाँ aspect बहुत जनाब अकू दान चढ़ गई aku अकू मगर तलया सू ये तल गए थ्रू पड़ गया अकू अच्छा अच्छा इस तल का सांस अगर वो है आए तेले तो वो एक लगे वो नहीं क्या aku कसम है अकू अकू आनस 7 या 21 से अकू दान से पे गो साधारण गसन एक लाइन में बड़ा 7 या 21 आनस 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 आ गया तो लगे तो यार ये इथे पर यशुद्धि करा ये एथे पर जनाब भी पोश चला बिल्कुल तो प्लेस तुल एमे आई सूट एमे साइज एमी साइज गसा पोश पोश ते रलना ये लोड लोड आज 7 या 21 ना यानी कि 7 गसन इन गस 7 का तिल थोड़ा साइज बॉडी पन तुलना था तो बड़ी कौन सा है तो मगर ये कर तो योर ये में दिए अच्छी परवाह ये कुंती से गो बिचुश नहीं परवाह ना ना अच्छी परवाह एक आपको दाल का सारी में हां 7 या 21 ये क्या बनो तो यार को जनाब रो मैं इस पैठी कागज अच्छा अच्छा जनाब भी फेक अच्छा इस थवात अत लाइन थाई साइड कैसे कश पर अगर ये टकराव कर दिया कुछ दान खराब गए लेकिन टक्कर के अच्छी कागज बचाओ बिल्कुल आज जनाब अकू दान बराबर है पिट में सही सोज गो जनाब भी इसका कंप्लीट बुक अच्छी बंद वो इस पर
पे करो स्टेप अहन